हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर इन्फिनिक्स मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है या स्पीकर नॉट वर्किंग वाली प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से वॉल्यूम चेक कर लेना है। अगर वॉल्यूम कम रहता है तो भी साउंड कम आता है, तो इसे आप सबसे पहले फुल कर लेना इस तरीके से। अगर यहाँ से कोई प्रॉब्लम रहेगी तो वो सही हो जाएगी, इस तरीके से ठीक कर सकते हैं। अगर फिर भी सही नहीं होगा तो फिर मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर नीचे आना है और यहाँ पर आपको सिस्टम सेटिंग्स या फिर एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर नीचे आएंगे तो बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर नीचे रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। अब देखिए, इस पर क्लिक करने से आपके मोबाइल की जो सिस्टम सेटिंग है और नेटवर्क सेटिंग है वो रीसेट हो जाएगी और कुछ भी डिलीट नहीं होगा, जैसे कि फ़ोटो, वीडियो, फाइल, नंबर कुछ भी डिलीट नहीं होगा। तो इस पर क्लिक करना है और मोबाइल के लॉक स्क्रीन का पैटर्न या पासवर्ड डालकर ओके कर देना है। तो अब हम बैक आते हैं वापस। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। सेटिंग्स में आना है, सर्च बार में क्लिक करके लिखना है रीसेट। तो यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा या रीसेट सिस्टम सेटिंग का, इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर आ जाएंगे, फिर आसानी से कर सकते हैं। तो इतना जैसे ही आप कर लेते हैं, अब अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है, रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। फिर से एक बार वॉल्यूम बटन को दबाना है और यहाँ पर चेक कर लेना है वॉल्यूम कम तो नहीं है। अगर एक कम रहेगा तो फिर से इसे फुल कर लेना है। अब जो भी प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ इस तरीके से आप भी ठीक कर पाएंगे। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।